आइसक्रीम ले लो। आंटी मुझे 100 रुपए वाला आइसक्रीम दे दीजिए। आंटी मुझे सबसे महंगा वाला आइसक्रीम दे दीजिए। अभी देती हूँ, ये लो, ये ले। आंटी आंटी मुझे 1 रुपए का आइसक्रीम दे दीजिए। 1 रुपए का कहीं आइसक्रीम मिलता है? चल भाई यहाँ से, भिखारी कहीं का, पता नहीं कहाँ कहाँ से आ जाते हैं। क्यों रो रहे हो चीकू? ये लो तुम जादुई मटका, इसे तुम अपनी 2 इच्छाएं पूरी कर सकते हो।